20 साल से जमी गंदगी को अगर 10 मिनट में साफ करना चाहते हैं तो आज की ये खास वीडियो सिर्फ आपके लिए है। सर्दी हो या गर्मी, अगर 10 मिनट भी धूप में चले जाएं तो स्किन पर इतनी ज़्यादा टैनिंग आ जाती है कि बिल्कुल स्किन जो है वो आपकी काली लगने लगती है। और इस टैनिंग को हटाने के लिए हम इतना कुछ करते हैं, पार्लर जाते हैं, फेशियल करवाते हैं और बहुत तरह की रेमेडीज़ भी ट्राई करते हैं, लेकिन कोई ख़ास रिज़ल्ट नहीं मिलता, बहुत ही कम इफ़ेक्ट आता है। लेकिन आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लेके आई हूँ जिसमें सिर्फ 2 चीज़ों का इस्तेमाल करके आपकी 20 साल की पुरानी जमी हुई मैल भी निकल कर बाहर आ जाएगी। जिनकी गर्दन हमेशा काली रहती है, ये रेमेडी उनके लिए तो बहुत ही काम आने वाली है। जिनकी गर्दन पे एक कालापन रहता है, टैनिंग रहती है, जिनके घुटने काले हैं, बाजू और कोहनियों का रंग काला है, तो आज की वीडियो इनके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। मैं आपको लगा कर भी दिखाऊंगी और लाइव रिजल्ट भी दिखाऊंगी। हमने जो 2 चीज़ें लेनी है वो है एक टूथपेस्ट और एक लेमन। इस रेमेडी को तैयार कैसे करना है, सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी, तो वीडियो को ध्यान से देखना है। सबसे पहले हम लेंगे टूथपेस्ट। एक चीज़ का ध्यान रखना है, पेस्ट रंग बिरंगा नहीं होना चाहिए, ना ही इसमें जेल होनी चाहिए, ना ही कोई कलर होना चाहिए। मार्केट से आपको हर तरह की पेस्ट मिल जाएगी, लेकिन आपने ये सिंपल वाइट वाला ही लेना है। इस पेस्ट में होता है फ्लोराइड, कैल्शियम कार्बोनेट और बेकिंग सोडा के बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ जो कि आपकी 20 साल गंदगी को भी खींचकर सॉफ्ट करके बाहर निकाल देती है। क्वांटिटी आपने अपने हिसाब से ले लेनी है, जितने एरिया पे आपने लगानी है उस हिसाब से आपने पेस्ट लेना है। दूसरी चीज़ यहाँ पे इस्तेमाल करनी है एक लीमू। लेमन अपने आप में ही एक क्लींजर होता है, एक ब्लीचिंग एजेंट होता है जो कि आपकी स्किन में जमी हुई मैल को बाहर निकालता है, आपकी स्किन को इवन टोन करता है, स्किन पर मौजूद डर्ट और गंदगी को साफ करता है। एक लेमन को हाफ कट करेंगे और इस हाफ लेमन को हम पेस्ट में ऐड करेंगे। इस रेमेडी को बच्चों से लेकर बूढ़े जवान सब इस्तेमाल कर सकते हैं। पिछली वीडियो में काफ़ी डीएम्स आए थे कि आप लड़कियों के लिए ही वीडियोस बनाती हैं, लड़कों के लिए कोई रेमेडी नहीं होती, तो आज की ये मेरी रेमेडी सबके लिए है। लड़के और लड़कियां सभी इसको यूज़ कर सकते हैं क्योंकि टैनिंग तो सबको हो जाती है। इसको हटाने के लिए सिर्फ ये 2 चीज़ों का यूज़ करना है। ये दोनों चीज़ें इजीली घर में ही मिल जाती हैं। सबसे पहले इन दोनों चीज़ों का अच्छे से मिक्स कर लेना है, लेकिन इसको अप्लाई कैसे करना है, कितनी देर तक रखना है और कितनी बार यूज़ करना है, ये आपको मैं बताऊंगी ताकि दोबारा से टैनिंग ना हो। आप लोगों के लिए वीडियो बना रही थी तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी अपने हाथों को चमका लूँ इस रेमेडी को यूज़ करके। फेस को तो हम चमका ही लेते हैं सनस्क्रीन लगा के, फाउंडेशन लगा के, लेकिन हमारे हाथ बिल्कुल काले ही रहते हैं, हमारे फेस से बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहे होते। तो मैंने सोचा मुझे भी अपने हाथों को चमका लेना चाहिए। तो यहाँ हम पहले स्क्रब करेंगे, उसके लिए लेमन के अंदर चीनी का यूज़ करेंगे। जहाँ भी आपको टैनिंग है, घुटनों पे, पैरों पे, गर्दन पर कालापन है, टैनिंग आ गई है, तो यहाँ पे आपने ये नेचुरल स्क्रब ही यूज़ करना है। इससे आपकी जितनी भी डेड स्किन है वो रिमूव हो जाएगी। लेमन बहुत ही अच्छा क्लींजिंग एजेंट है, ये आपकी स्किन की गंदगी को हटाने के लिए बहुत अच्छा काम करता है। 3 से 4 मिनट तक हमने इसको स्क्रब करना है, लेकिन मैंने वीडियो में इतना टाइम नहीं लिया है, वीडियो को शॉर्ट करके दिखा रही हूँ। इसके बाद हमने इसे क्लीन कर लेना है, सारी डर्ट साफ हो गई है। और अब ये लेमन और पेस्ट का जो हमने सोल्यूशन बनाया था हम वो लगाएंगे। इसको लगाने के बाद आपको थोड़ा सा ठंडा ठंडा सा फील होगा, आपको थोड़ी सी सेंसेशन होगी, जैसे हम ब्लीच करते हैं तो हल्की सी जलन सी होती है, तो बिल्कुल वैसा ही होगा। तो इसका मतलब ये है कि इस सोल्यूशन ने अपना काम शुरू कर दिया है। कि आपको जितनी भी मैल है ना, चाहे 1 साल पुरानी है या 10 साल पुरानी है, उस पर काम कर रहा है, उसको सॉफ्ट कर रहा है। इस सोल्यूशन को 2 से 3 मिनट तक ऐसे ही अपने हाथ पे या जिस एरिया पे भी आपने अप्लाई किया है रब करना है और इसे 15 से 20 मिनट तक ऐसे ही सूखने देना है और उसके बाद रिमूव करना है। और इसके बाद आप देखेंगे कि कमाल क्या होता है, आपकी जितनी भी टैनिंग है ना वो ऑलमोस्ट हट जाएगी। लेकिन मुझे तो बिल्कुल भी जलन नहीं हुई, बल्कि मुझे बहुत ही ठंडा ठंडा सा फील हुआ है। और 2 से 3 बार अप्लाई करने से आपकी टैनिंग बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। लेकिन आप इसे डेली अप्लाई नहीं करना, हफ्ते में 2 से 3 बार अप्लाई कर सकते हो। जब आपकी टैनिंग अच्छे से हट जाएगी तब भी आप इसे वीक में 1 बार ज़रूर अप्लाई करते रहना।
ताकि टैनिंग फिर से आपके हाथ, पाँव और गर्दन पर ना आए और आपकी स्किन गोरी और चमकती रहे। आप देख सकते हैं मेरा हाथ कितने अच्छे से क्लीन हो गया है, साफ रिजल्ट आप देख सकते हैं कि ये हाथ कितना काला और डल सा लग रहा है और ये कितना गोरा, नीट, क्लीन लग रहा है। सिर्फ ये 2 चीज़ों का कमाल है। सच में इसका बहुत अमेजिंग रिजल्ट आता है। आप ज़रूर इसे यूज़ करके देखिएगा और मुझे फटाफट कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आया या आपको कुछ पूछना है किसी और टॉपिक पर भी, तो मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। मैं आपके हर सवाल का जवाब दूँगी। आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो, मैं वहाँ भी आपको ज़रूर जवाब दूँगी। आप इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ करके देखें, आपकी सालों पुरानी मैल को भी ख़त्म करने में कारआमद रहेगी। इस वीडियो को हमेशा की तरह लाइक करिएगा, फ्रेंड्स से शेयर करें जिनको भी टैनिंग का इशू है, ताकि वो भी इस रेमेडी से फ़ायदा उठा सकें घर पर ही। तो जल्दी मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।